दोस्तों ये है वीडियो एडिटिंग का बहुत ही जबरदस्त पीसी जो कि बिल्ड हो रहा है 14700K प्रोसेसर के साथ। और ये पीसी दीपक भाई के लिए बिल्ड हो रही है। इस पीसी की परफॉर्मेंस काफी बेहतर आने वाली है और कैबिनेट आप देख पा रहे हो काफी शानदार आरजीबी लुक के साथ ये मशीन काफी बढ़िया परफॉर्म करेगी। और वीडियो एडिटिंग में इस मशीन का रेंडर जवाब नहीं, 1 घंटे का रेंडर घड़ी देख करके लगभग 6 मिनट के आसपास। अगर आप भी वीडियो एडिटिंग के लिए एक बेहतरीन पीसी बिल्ड करवाना चाहते हैं और चाहते हैं वीडियो एडिटिंग के काम में 4 चांद लगाना, तो वीडियो एडिटिंग का डाटा प्लस पीसी हमारे यहाँ उपलब्ध हो जाएगा और उसके साथ आपको मिल जाएगी ट्रेनिंग की कंप्लीट वीडियो। आप चाहें तो आकर के भी बनवा करके सामने लेकर के जा सकते हैं, या चाहते हैं पार्सल से घर बैठे मंगवाना तो वो भी सुविधा उपलब्ध है। अधिक जानकारी या पूछताछ के लिए आपको नंबर ऊपर दिखाई दे रहा होगा, व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा।